Hi guys, welcome to Dental Philosopher. In today's video, I will discuss augmentation procedures. The most important one is sinus lift procedures. Prof के point of view से देखा जाए तो ये sinus lift procedures का question ऐसे आता है कि एक implant का patient है, एक edentulous patient है जिसने implant लगवाना है maxillary posterior area में. अब उसकी बोन हाइट सफिशेंट नहीं है तो आप उसके लिए क्या प्रोसीजर करेंगे ताकि वहाँ पे इम्प्लांट प्लेस हो सके. तो उसमें ओनली बोन ग्राफ्टिंग या साइनस लिफ्ट प्रोसीजर आ जाता है. आगे साइनस लिफ्ट की दो टाइप्स हैं वो डिस्कस करेंगे हम, और ये टक्कर्स में से चैप्टर नंबर 15 में दिया है. What is augmentation? बहुत से लोगों को ये नहीं समझ लगती कि augmentation का मतलब क्या है. Augmentation means addition of bone by using bone graft, adding strength to an extremely deficient bone to improve its height and contour of the available bone for placement of an implant in denture-bearing areas. This is augmentation. What are the materials that are used for ridge augmentation? Autogenous bone graft, जिसमें iliac crest या rib grafts आ जाते हैं. Allogenic bone graft, that is freeze dried cadaver bone. Alloplastic material, metal mesh with autogenous corticocancellous bone and metal mesh with hydroxyapatite can be used in augmentation procedures. Now, ridge augmentation procedures, mandibular ridge augmentation procedures में आ जाता है हमारे पास superior border augmentation, inferior border augmentation, visor osteotomy, onlay grafting, pedicle augmentation with horizontal osteotomy and ridge split technique. अगर मैं axillary augmentation procedures की बात करें तो onlay bone grafting और sinus lift procedures जिसमें further direct sinus lift होता है, indirect sinus lift procedure होता है और ridge split technique होती है. उसके बाद augmentation in combination with orthognathic surgery, को हम ऑर्थोगनेटिक सर्जरी वाले चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे. एंड डिस्ट्रैक्शन ऑस्टियोजेनेसिस, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी. अगर अब हम मैक्सिलरी ऑगमेंटेशन की बात करें तो वो हम कब करते हैं, इंडिकेशंस उसकी क्या हैं. लॉस ऑफ पैलेटल वॉल्ट, सिवियर इंक्रीज इन द इंटर आर्च स्पेस, एब्सेंस ऑफ पोस्टीरियर ट्यूबरोसिटी नॉचिंग और इंटरफेरेंस फ्रॉम जाइगोमैटिक बट्रस एरिया. Maxillary augmentation procedures as discussed previously are only bone grafting, direct sinus lift, indirect sinus lift and ridge split technique for implant placement. Only bone grafting ke agar hum baat kare to it is a procedure in which bone graft is placed directly onto the surface of the recipient bone which can be maxilla or mandible. Ye mandible mein bhi perform kar sakte hain hum. Now indications of only bone grafting in the cases of severe is option. Jahan pe extremely atrophic maxillary alveolar ridge hogi ya phir there is loss of parietal vault form, तो फिर हम only bone grafting करेंगे. Maxillary only bone grafting is accomplished by using a combination of autogenous bone, allogenic bone and BMP that is contained in some type of mesh tray. Autogenous bone में corticocancellous blocks or particulate marrow is taken when it is secured by using small screws to eliminate mobility and resorption. And cancellous bone is packed around the graft to improve the contour of the bone. अब इसका प्रोसीजर ये है कि थ्री सेगमेंट्स ऑफ बोन ग्राफ्ट्स आर टेकन एंड स्क्रूड ओवर देयर प्लेस एंड स्टेबलाइज्ड विद रिजिड फिक्सेशन. जो स्मॉल डिफेक्ट्स रह जाते हैं उसमें बीएमपी और कैंसिलस बोन को उसे फिलिंग कर देते हैं और उसके ऊपर फिर ग्राफ्ट के ऊपर एक रिजॉर्बेबल मेम्ब्रेन प्लेस करके उसको हम टिश्यूज़ को क्लोज कर देते हैं, सूचर कर देते हैं. Now sinus lift procedure is a bone augmentation procedure in which bone graft is placed inside the sinus cavity but external to the sinus membrane and augments the support in alveolar ridge. अब अगर हम बात करें इनडायरेक्ट साइनस लिफ्ट प्रोसीजर की, वो हम तब करते हैं जब फ्यू मिलीमीटर्स ऑफ बोन एडिशन इज़ रिक्वायर्ड एंड विद साइमल्टेनियस इम्प्लांट प्लेसमेंट. तो इसकी इंडिकेशन यही है कि जब बहुत कम बोन ऐड करनी है फॉर और साथ ही बोन ऑगमेंटेशन के आपने इम्प्लांट भी प्लेस करना है, तब आप इनडायरेक्ट साइनस लिफ्ट प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे. इनडायरेक्ट साइनस लिफ्ट प्रोसीजर में फर्स्ट ऑफ ऑल एन इनिशियल ड्रिल इज़ यूज टू लोकेट द एंगुलेशन एंड पोजिशन ऑफ द प्लान इम्प्लांट. देन डेप्थ इज ड्रिल्ड जस्ट शॉर्ट ऑफ द फ्लोर ऑफ मैक्सिलरी साइनस. देन ऑस्टियोटोम्स आर यूज टू इनलार्ज द साइट प्रोग्रेसिवली वाइल प्लेसिंग ग्राफ मटीरियल. अब इसमें ये करते हैं कि ग्राफ जो है वो ऑस्टियोटोम के एंड पे कपिंग करके ग्राफ की उसको हम ऑस्टियोटमी साइट में प्लेस करते हैं. जब ऑस्टियोटोम को तो इट स्क्रेप्स द बोन फ्रॉम द साइड्स ऑफ द वॉल पुशिंग इट अहेड. अब जो ग्राफ हम मटेरियल प्लेस कर रहे हैं ऑस्टियोटमी साइट में वो वहाँ पे प्रेशर क्रिएट कर रहा है, जिस प्रेशर की वजह से जो साइनस फ्लोर है वो अपवर्ड्स मूव करेगा और साइनस फ्लोर और साइनस मेम्ब्रेन जो है वो एलिवेट हो जाएंगे और उस जगह पर ग्राफ प्लेस हो जाएगा जो फ्यूचर में बोन में कन्वर्ट हो जाएगा.
इफ़ मोर बोन इज़ रिक्वायर्ड ड्यूरिंग इनडायरेक्ट साइनस लिफ्ट प्रोसीजर्स तो एडिशनल ग्राफ्ट कैन बी प्लेस्ड थ्रू द इम्प्लांट साइट. डायरेक्ट साइनस लिफ्ट प्रोसीजर ओपन अप्रोच इज इंडिकेटेड व्हेन देयर इज लॉस ऑफ मोर देन 1/5 पोस्टीरियर मैक्सिला, सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ बोन लॉस इन पोस्टीरियर मैक्सिला, मिसिंग टीथ ड्यू टू जेनेटिक्स और बर्थ डिफेक्ट्स, एंड मोस्ट ऑफ द मैक्सिलरी टीथ आर मिसिंग एंड नीड्स अ स्ट्रॉन्ग साइनस फ्लोर फॉर मल्टीपल इम्प्लांट्स प्लेसमेंट. अब डायरेक्ट साइनस लिफ्ट प्रोसीजर ये है कि ओपनिंग इज क्रिएटेड ऑन द लैटरल एस्पेक्ट ऑफ द मैक्सिलरी साइनस एंड साइनस मेम्ब्रेन इज केयरफुली एलिवेटेड, क्योंकि वो बहुत डेलिकेट होती है, रप्चर इजीली हो जाती है, उसको बहुत आराम से आपने एलिवेट करना है. और ग्राफ्ट मटीरियल इज प्लेस्ड ऑन द इन्फीरियर पोर्शन ऑफ द साइनस एक्सटर्नल टू द साइनस मेम्ब्रेन बट विद इन द साइनस कैविटी. कॉम्प्लिकेशन ड्यूरिंग साइनस लिफ्ट प्रोसीजर इज रप्चर ऑफ साइनस मेम्ब्रेन बिकॉज इट इज़ वेरी डेलिकेट एंड थिन, एंड इफ रप्चर अकर्स इट इज़ कवर्ड विद रिडंडेंट एलिवेटेड मेम्ब्रेन और अ पैच ऑफ रिजॉर्बेबल मेम्ब्रेन मटीरियल. इफ़ इनसफिशिएंट बोन प्रेजेंट तो फिर हम ग्राफ्ट हीलिंग का वेट करते हैं, 3-6 months बाद जब ग्राफ्ट हील हो जाता है फिर इम्प्लांट प्लेस करते हैं. इफ़ सफिशिएंट बोन दैट इज 4-5 mm इज प्रेजेंट देन इम्प्लांट इज प्लेस साइमल्टेनियसली विद बोन ग्राफ्टिंग. फिर हमारे पास एक प्रोसीजर आता है जिसको रिज स्प्लिट टेक्निक कहते हैं. म्यूकोपेरियोस्टियल फ्लैप रेज करेंगे इम्प्लांट साइट पे सबसे पहले, फिर सेजिटल ऑस्टियोटमी करते हैं ऑफ द ई डेंचुलस रिज एक पीजो इलेक्ट्रिक सॉ से. अब उस इसमें हम रिज की सिक्वेंशियल एक्सपेंशन करते हैं. एक्सपेंशन ऑफ रिज इज ऑप्टेन बाय यूजिंग द इलास्टिक प्रॉपर्टी ऑफ बोनी प्लेट्स, बट लेकिन इतना ज़्यादा नहीं करना कि बोन फ्रैक्चर हो जाए. फिर इम्प्लांट ड्रिलिंग करते हैं एज यूजुअल, और फिर प्राइमरी स्टेबिलिटी ऑफ इम्प्लांट इज ऑप्टेन्ड बाय द residual host bone and intact expanded cortical plates. अब जो एक्सपेंडेड बोनी प्लेट्स और इम्प्लांट्स के दरमियान में स्पेस रह जाती है, दैट स्पेस इज़ फिल्ड विद हाइड्रोक्सी एपिटाइट सिंथेटिक ग्राफ्ट मटीरियल्स एंड टिश्यूज आर क्लोज्ड, टेंशन फ्री फ्लैप इज सूचर्ड बैक. इंट्रापोजिशनल बोन ग्राफ्ट जिसको सैंडविच ग्राफ्टिंग भी कहते हैं इज अ टेक्निक इन विच हॉरिजॉन्टल ऑस्टियोटमी इज परफॉर्म्ड एंड स्प्लिटिंग द रेजिडुअल बोन दैट कैन बी मैक्सिलरी और मैंडिबुलर बोन, एंड द गैप इज क्रिएटेड आफ्टर ऑस्टियोटमी विच इज फिल्ड विद द बोन ग्राफ्ट मटीरियल. Advantages of this technique are it has less resorption rate than only bone grafting and it has more predictable long-term results and it can be used in conjunction with osteointegrated implants. Mandibular augmentation procedures are indicated where extremely atrophic mandible, overclosed appearance of the patient and there is chance of fracture of the bone, and it is contraindicated in the case where there is inadequate interarch space or short lip length of the patient. अब सुपीरियर बॉर्डर ऑगमेंटेशन में क्या करते हैं, रिट्रोमोलर रीजन में हम इंसिजन देते हैं और हमारा प्लेन ऑफ डायसेक्शन इज लैटरल क्रेस्ट पेरियोस्टियम. हम बकल लिंगुअल फ्लैप्स रेज करते हैं और वर्टिकल रिलीजिंग इंसिजन्स दे देते हैं. अब रिब ग्राफ्ट को प्लेस करते हैं, उसको वायर से सिक्योर करना होता है, वायर थ्रू द इंटरनल ऑब्लीक रिज एंड इन्फीरियर एस्पेक्ट ऑफ रिब ग्राफ्ट एंड इंटीरियर सेगमेंट थ्रू रिब ग्राफ्ट एंड लिंगुअल कॉर्टेक्स टू सिक्योर द ग्राफ्ट. अब फिर रिज कंटूरिंग करके हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स सूचर्स लगा देते हैं और ग्राफ्ट मैच्योर होता है विद इन 4 months, जिसके बाद हम वेस्टिबुलोप्लास्टी परफॉर्म करते हैं. इन्फीरियर बॉर्डर ऑगमेंटेशन, सब मैंडिबुलर इंसीजन देते हैं और इन्फीरियर बॉर्डर को एक्सपोज करते हैं, फिर एक स्कैलप्ड ट्रे इज इनकॉर्पोरेटेड विद ऑटोजीनस बोन ग्राफ्ट और उसके बाद इंटायर स्पेसिमेन इज फिक्स्ड बाय यूजिंग रिजिड स्क्रू फिक्सेशन. एडवांटेजेस ऑफ इन्फीरियर बॉर्डर ऑगमेंटेशन आर वी कैन यूज प्री एग्जिस्टिंग प्रोस्थीसिस, देर इज इंक्रीज स्टेबिलाइजेशन ऑफ मैंडिबल, देर इज नो चेंज इन द वर्टिकल डायमेंशन एंड नो डायरेक्ट मास्टिकेटरी फोर्सेज एट द साइट ऑफ सर्जरी एंड द स्कार इज एक्स्ट्रा ओरल.